आपका पुराना सोना भारत की नई ताकत। इस साल तनिष्क लेकर आया है एक अनोखी पहल, तनिष्क गोल्ड एक्सचेंज, जहां आप अपने पुराने सोने को नए गहनों में बदल सकते हैं, वो भी बिना किसी डिडक्शन के। तनिष्क गोल्ड एक्सचेंज अब वैशाली नगर अजमेर में उपलब्ध है। में आज देखो साहब बारिश का दौर चालू हो गया। मावट का जैसा कि बताया गया है, दो दिन का अलर्ट है। अच्छा। और मावट के साथ में पूरा गीला हो रहा है। इसका क्या प्रभाव क्या पड़ेगा सर? प्रभाव तो साहब देखो ठंड बढ़ेगी, इसके साथ में फूलों के ऊपर भी असर आएगा। फूलों के अंदर जो है अपने खराब होंगे। बरसात के दौर में फसलें खड़ी है जो बेकार होने के चांस है उसके।